Namaskar, welcome to our channel. In this video, we will be discussing problem number 37 of R.D. Sharma exercise 8.8.2 sorry 8.3 है ये लेवल 2। तो देखते हैं क्या है। ये दिया हुआ है और हम लोग जैसा पीछे वाले प्रॉब्लम में देखे थे एकदम सेम करना है। इसमें भी क्या है, ए की जगह पे ये है और सी की जगह पे ये है, तो ए सी को मल्टीप्लाई कीजिए। तो 3√5 इंटू -10√5, तो क्या हो जाएगा -30 इंटू 5 यानी कि -150। हमको 25 को ऐसे दो पार्ट में बांटना है जिसका प्रोडक्ट 150 हो, मतलब -150 हो, और ऐड और सम करने पे 25 आना चाहिए। तो आप अगर देखिए 30 और ठीक है -150, अगर हम 15 और 10 रखें तो ये दोनों का एडिशन 25 होगा और प्रोडक्ट 150 ये हो जाएगा कितना प्लस 150। तो अगर हम माइनस कर लेते हैं, इधर प्लस रह जाएगा इधर माइनस रह जाएगा, नहीं तो गलत हो जाएगा। इसका मतलब हमको कोई और चीज़ देखना पड़ेगा। इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं थोड़ा सा। 5 इंटू 2 सॉरी 2 इंटू 5 और 3 इंटू 5, तो 10 30 300 ज़्यादा हो जाएगा, 6 30 25, हाँ आ गया, सही है। अब देखिए इसको अगर आप 30 लिखें और इसको 5 लिखें -5, तो दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा। देखिए ये इसमें भी 150 बन रहा था लेकिन ये प्लस बन रहा था। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो -150 और इसको ऐड करेंगे तो ये 25, तो ऑब्वियसली हमारा ये फैक्टर होगा। ये फैक्टर होगा तो हम लोग क्या करेंगे 3√5 एक्स स्क्वायर प्लस 30x माइनस 5x माइनस 10√5 इज इक्वल टू 0। अब हम क्या करते हैं, जो जो कॉमन आ रहा है वो कॉमन ले लेते हैं। तो 3 तो इसमें आएगा ही और 5 ही आएगा क्योंकि 30 है तो 15 तो होगा ही इसमें। तो 3√5 अगर कॉमन ले लेते हैं, 3√5x सॉरी 3√5x अगर कॉमन लेते हैं तो यहाँ x बचेगा, प्लस यहाँ क्या बचेगा, 3 से कॉमन लिए तो 10 बचा और 10 में से अगर √5 लेंगे तो 2√5 बच जाएगा ऑब्वियसली 2√5। अगर आपको डाउट हो रहा है तो आप इसको मल्टीप्लाई कीजिए 2√5, 3 2 जा 6 और 5 इज इक्वल टू 30। और यहाँ पे क्या कीजिए -5, तो x माइनस 2√5 इज इक्वल टू 0। अब हमारा फैक्टर बन गया 3√5x प्लस सॉरी -5 इंटू x माइनस 2√5 इज इक्वल टू 0। तो अगर हम इसका आंसर लिखना चाहें तो हम क्या लिख सकते हैं, x इज इक्वल टू या तो 2√5 या 5/3√5, जिसको हम लोग लिख सकते हैं √5/3। तो हमारा x आ गया 2√5 और √5/3, ये हमारा आंसर है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, स्टे कनेक्टेड।